تیبیان ترشول براڈکاسٹنگ نیٹورک کی یہ شام کے پیغام ہیں. آپ ہر ایک کی خدمت میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نمسکار, رام رام, خدا مداخ. دوستو, آج کی تازہ خبریں داخ بلاد سورینام سے ہم آپ کے لیے نکالیں گے. اور آج سکھ ہے فبروری کی 10 تاریخ. آپ کی زندگی کے واسطے اگر خوشیاں ہیں تو آپ کو مبارکباد, بدھائیاں دی جاتی ہے. اگر غم ہیں تو آپ کے غم میں ہم لوگ شریک ہے. نئی دلانت میں ریڈیو سنگم لوگوں تک یہ خبریں پہنچاتے رہتے ہیں. بتائی جاتی ہے کہ کامبیو کورس آج کے لیے $ کے واسطے صحیح فتوین سستخ ہے, اور ایرو کے لیے 8.25. کچھ دنوں سے اسی طرح سے رہ گیا ہے جس طرح سے کچھ دنوں سے آ کر ٹھہر گیا ایک جگہ پر, اسی طرح سے آج بھی ہے. لنت وقت اب اف راؤنڈنگ 8 دسمبر سترف پروسیس, یعنی کہ دیس کے لوگ اور جو لوگ کی پریوار کی ساتھ یہ حالت ہوئی ہے وہ لوگ اب انتظار کر رہے ہیں کہ اور سمجھ جنتا انتظار کریں کب یہ سمسیا میں حل ہوگا, کب اس میں کوئی حل ہوگا, یعنی کہ اوپلوسنگ آئے گا. اور سبھی تو بس یہی انتظار کر رہے ہیں کہ اس میں کوئی اوپلوسنگ آئے, یعنی کہ حل کیا جائے اس سمسیا میں. بتائی جاتی ہے اوخیفی فور ستر جو ہے نا, وہ بتا رہا ہے کہ قریباً 2007 سے لے کر یعنی کہ سال 2007 سے لے کر لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ کب ہوفا یوستیسی اس میں ایک فیصلہ اپنا سنائے. نیت الین وی مارت ہی لانت, بولے نہ صرف ہم لوگ نہ کہ اور خانی ساسی فور خریخت خیت اینڈ فرید, نہ صرف وہ لوگ لیکن سورینام کی سمست جنتا سبھی لوگ یہ انتظار کر رہے ہیں کہ یہ سمسیا میں کب کوئی حل آئے اور اس میں اپنا فیصلہ ہو, ایک فیصلہ ایسا ہو جو فیصلہ قانون کی طرف سے دیا جائے. اور یہ بات بتا رہا ہے بیتی خود فور ستر اور خانی ساسی کا جو ہے آف دا سترف سیٹنگ فن دونڈو راخیب آف دی ٹور ملتا روئی ایلگین ہیت ستان پوائنٹ فن دا پروکیوری جنرل کین بار خماک این آن خیفن دت ہیت اوپن بار منسٹری ہوکر بروف آن خیکن تیکن بسلائت فن دا کریکس رات. تو آپ سمجھ گئے نا, کریکس رات کے جو فیصلہ تھا تو پیکے جو حکم دیا تھا روئی ایلگن کو اودو ملیتیر کے حکم پر, اس پر غور کیا اور اپنا کام کیا, یعنی کہ پروکیور جنرال جو بتایا یہ اپنا سمسیا جو بتایا, یعنی کہ حکم دیا ہے, حکم کے مطابق یہ فرما برداری کیا اور جو بسلوئت ہے کریکس رات کا تو وہ ہو کب بروپ میں, یعنی کہ جو پروکیور جنرال کے حکم ہیں تو ہو کب بروپ یہ لوگ تیکن کیے ہیں. اب دیکھو کیا آگے چل کر کیا ہوتا ہے. دا یشت بسلیسنگ فالخنسار از دا دیز ساک تو تھت این دا ٹو آٹ فور خسیت, یعنی کہ ان کی خیال ہے کہ یہ سمسیا جو ہے ایک دم آخری تک اس کے حل کی جائے. ایسا اس سلسلے میں کیا بتا رہا ہے, ہوفا یوسٹیس از آل نیت این فور دل او ایم بسلیسن اوپن بار منسٹری جو ہے آرٹیکل 307 تک جو ہے ویت بک فن سترف فوردرنگ کے مطابق بتا رہا ہے کہ اپیل خان یعنی اوم ان اپیل تخان کہ یہ لوگ اپنا کیا کہتے ہیں باتیں بھی اس پر ہی خیالات جو ہے اس میں پیش کرے گا. تو دیس کنکلوس کم تھی ہو ایس ایت پروسیس خماخ تک دفاند نابستاندن, یعنی کہ یہ خماخ تک ہے پروسیس جو ہو رہا ہے 8 دسمبر کا نابستاندن, جو لوگ پریوار کی لوگ جو ہے جن کی مرتیو ہوئی ان کی طرف سے یہ سرکاری کاروائیاں کر رہا ہے, یعنی کہ سرکاری کاروائیاں یہ کر رہا ہے اور یہ آدمی کو حکم دیا گیا ہے پریوار کی طرف سے, ان لوگوں کی طرف سے یہ سرکاری یعنی کہ حکومت کاروائیاں کرنے کے لیے. ایسا دخ بلا سورینام سے بتا رہا ہے دد فوردرنگ فن دا آڈیٹور ملے رائر آم دا فرفالکنگ آف باسس فن آرٹیکل 148 تک خرون تو اسٹاپ سیتن, یعنی کہ ایسا بتا رہا ہے دخ بلا سور کی آڈیٹور ملیتیر یہ چاہتا ہے کہ آرٹیکل 148 تک خرون تو کے مطابق یہ کاروائیاں بند کر دیا جائے. نیت فوکس ایٹ ویت بک فن سترف فوردرنگ اس خویس مار کرختنس ریسولیوسی فن دا پریسیڈینٹ دی آسن بفیل کان واردن خزین. تو یہ آرٹیکل 148 تک کے مطابق یہ فیصلہ نہیں لیا گیا ہے ایسد کے باتوں سے, ایسد کے خیالات سے اس کے مطابق فیصلہ نہیں لیا گیا, لیکن آرٹیکل 306 تک جو ایک ریسولیوسی ہے اور پریسیڈینٹ کے حکم سے
ये काम किया गया है। कंदारम निदोरहत ओ एम खहान तेर तोर्दन ओम होकर बरूप आंत तेकनंग, यानी कि उपम्बार में रिश्तेरी ये फैसला नहीं ले सकता है इसमें होकर बरूप में जाने के लिए। तो बताई जाती है आगे चलकर इस समस्या में वातमैन यूरिदिस एनजेक कान बतरेफ कान एक न्यू अलजैकन दत हत बरूप जल वार्दन अफकोवेजन, यानी कि यह बरूप जो तेकन किया गया है तो ये ताल दिया जाएगा, ये स्वीकार नहीं होगा। ओ एम ब्लाइफ दर बाई स्टॉप सेंटर फॉर फॉर्किंग फॉर दख्तन अख दिसंबर प्रोसेस, यानी कि उपम्बार मिनिस्टेरी बोलते हैं इनका ख्याल है कि यह समस्या जो है इसको चाहिए बंद कर देने के लिए, और यह प्रोसेस सेशन तुन तक फरदाख्त इन अख दिसंबर प्रोसेस मुत ऑन मिडल कॉर्डन स्टॉप कजैत ऑफ द स्ट्राफ जेटिंग फॉन दोन दाखिब ऑडिटर मिलिटर रॉय एल्गिन है स्टंट पिन फॉन द प्रोक्योर खिना कैन बार खमाक, यानी कि रॉय एल्गिन जिस तरह से मैंने बताया प्रोक्योर खिनाल के ख्याल जो है ये सामने रखा, और ये लोग चाहते हैं उपबार मिनिस्टेरी कि ये समस्या बंद कर जाए, बिल्कुल एक ही दम बंद कर दिया जाए। आगे चलकर आपको ये बात बताई जाती स्क्रीनिंग आन फ्राकन और जाक लंग रैन सोजाफू कंतोर, यानी कि मिनिस्टेरी फॉन सोशल साक फॉलोक्स फेस्टिंग सोजाफो नोवेम्बर गुजरे हुए साल 2016 से ये हटाकर खमीन लांस वक में लाया गया है, फरोसी किया गया है जहाँ पर इस वक्त में हैं, और यहाँ पर बहुत से लोग आते हैं ये कंतोर के पास यानी कि अपना काम करवाने के लिए, यानी कि एक आन फ्राक के लिए। तो ये आन फ्राक जो होता है सोसाफो जिक कॉस्ट फॉर जिक्र की आन फ्राक के लिए यहाँ पर आते हैं, और बहुत से ज़्यादा लोग यहाँ पर आते हैं अपना ये आन फ्राक करने के लिए। बलेट्स अथफिसर जो है मिनिस्टेरी पर इमरान तोस बता रहा है, और जिसके हाथ में को और दिनासी है तो ये बात बता रहा है कि बहुत से ज़्यादा लोग यहाँ पर आते हैं और इन लोगों को स्क्रीन किया जाता है, क्योंकि इन लोगों से बातचीत भी होता है, और जो क्रिटेरिया होता है ना, जो बातें होता है इन लोगों के अंदर होना ज़रूरी है उस पर भी गौर किया जाता है, इसलिए कुछ वक्त लगता है। और बताई जाती है मिनिस्टेरी हम क्रिटेरिया वार आन फ्राखर्स आन मुतन फॉलदून और मैन आन मार्किंग तो कोवन, मैंने बताया ना कि क्रिटेरिया वजह होता है जिस पर इन लोगों को चाहिए वो वजह अपने पास होने के लिए, तब इन लोगों को एक बात से जोर फर सीखने की कार्ड मिलता है। तेज ट्रांसिटी ट्रांसिटी एस एर फोर कोजन द क्लियंटन नित तस्करीन जो दौर खरखान दें बिलीफ, यानी कि जब वहाँ से एक जगह से दूसरी जगह पर लाई गई थी सोसाफू के तरफ से इन लोगों को जो बासत स्वर्ग फरसेक रंग दिया गया था तो उस वक्त में नहीं स्क्रीन किया गया था, लेकिन अब यह समस्या है कि लोगों को स्क्रीन किया जाता है। और बताई जाती है कि इन लोगों का दफ्तर 7 से लेकर 3 बजे तक खुला रहता है, जिसमें सभी लोगों को तो ये लोग मदद नहीं कर पाते हैं, लेकिन 7 से लेकर 3 बजे तक जितना लोगों को हो सकता है ये लोग मदद करते हैं। और स्क्रीन करने के बाद बताई जाती वह खान नित प्रातन मार एजन नारन दौर बोल रहा है, नारन दौर जो है देत सख फाग मोत लेदे रॉबी नारन दौर दखबला सुरीनाम तेन आंजीन फन ऐत ब्लेव फन ऐत फूरिंग फन एन आंतल जाकन वेलक पर 1 जनवरी 2017 उत्फूर्त जो दन वार्डन, यानी कि कुछ समस्या जो सरकार की तरफ से यह वादा दिया गया था जो होना चाहिए था तो ये नहीं हो सका, तो अब ये आदमी बता रहा है कि अब हम लोग बात नहीं करेंगे, लेकिन हम लोग ऐस करेंगे ना मांग अपना पेश करेंगे कि पूरा होना चाहिए हद बतरा फिर ऑन आंध्र बफॉर्दरिंग फन ऑन खफे नीख पर्सोनेस नीदन रेख नाल खसौन से दिनस एरख दे का 9 लोगों को, और दिसंबर में ये आसपरा किया गया था, बातचीत हुआ था कि इन लोगों को जनवरी महीना में इज्जत अफजाई होना चाहिए था, लेकिन अभी तक नहीं हुआ। एरवास अल खेन फॉर प्ले कंदक डायरेक्टर एंड ऑनलाइन इज द मेजिस डायरेक्टर ओक मैथ पेंशन खान, यानी कि अब मेजिस डायरेक्टर भी पेंशन से चल गया है, तो अब ये लोग बोलते हैं कि ये बातचीत नहीं करेंगे, लेकिन अपना मांग ये चाहते हैं इन लोगों का मांग जो है ये पूरा की जाए। एक अफियाबा स्त्रात में एक मकान और जो ऊंचा पीला का मकान है यानी कि होखनोईत पर दखबला सुरीनाम ये बात बता रहा है कि ये मकान बिल्कुल जलकर राख हो गया है, और इसी सिलसिले में दखबला सुरीनाम यहाँ के आसपास के लोगों से बातचीत किए हैं तो लोग बताएं करीबन सुबह की वक्त में 2:30 बजे ना सुबह की वक्त में बीफे की सुबह में 2:30 बजे ये लोग बहरे जब देखा तो इन लोगों डर गया, इतना डर गया कि
देख रहा कि जबरदस्त आग कहीं पर जल रहा है, और जब ये लोग देखने आए तो ये पता चला कि एक मकान जल रहा है, और एकदम सिपाही को इतला किए। सिपाही ब्रांतवेयर और ब्रांतवेयर करीबन यहाँ पर एकदम ये लोग आए इस आग को बुझाने के लिए, लेकिन मकान बहुत ज़्यादा जल चुका था, और ज़्यादा जलने की सबब से मकान को नहीं बचा पाए, और इस मकान का बराई करीबन 10 से लेकर 15 मीटर 3x15 मीटर का ये मकान था। और बताई जाती है कि ऑन द स्पॉट से पता चला है कि इलेक्ट्रिसिटी नेट जो है इस पर था अख्तर इस निद बकैंत ऑफ दे पान ब्रांत फर्जीकृत, यानी कि फर्जीकरण था या नहीं था। सिपाही छानबीन कर रहा है, और देखो ये समस्या में क्या नतीजा निकलता है। आगे चलकर आपको ये बात बताई जाती है, एक्स पुलिसमैन आन खाउदेन फरदाख्त फोर्त, एक सिपाही को पकड़ा गया है सांतो दौरव ऑफ कीपिंग में बुध को, इनको मेलडिंग मिला है, यानी कि इतला की गई है कि एक फरदाख्त फोर्त मावा काबो वैक में वहाँ पर था एक सवारी, तो लोग सिपाही को इतला किए, और सिपाही एकदम गया और देखा कि एक टोयोटा प्रीमियो था। इन द वाहन जातन एक्स हेलप अखेंट फ्रॉम पुलिसी, एक सिपाही उसमें बैठा हुआ था। द फरदाख्त कौन द पुलिसी खेन बुस्कैदन फन एथ फोर्त आन तो उन एन बो फिन वस दे फोर्त नीत फोरजीन फन कैंतीगन प्लातन, यानी कि इसमें कैंतीगन प्लातन नहीं था, और कागजात जो इस मुतरगारी का ये सिपाही हेलप अखेंट नहीं दिखा पाए, और पुलिसी स्लेब दिन को एकदम बुलाया और ये को घींच कर सिपाही ले गया बीरो के पास, और ऑन द सुक अब हो रहा है कि आदमी यानी कि एक्स पुलिसमैन वहाँ क्या कर रहा था। अलखमीन लेद फरखादरिंग आर्य दिवाकर सेशन 20 फरवरी, यहाँ पर आप जानते हैं कि अलखमीन लेद फरखादरिंग होगा, और इसके बाद में वहाँ पर होप बस्तुस फर किसिंग भी चलेगा। आप देखो क्या होता है, कौन सी नतीजा इसमें निकलता है, कौन कौन से लोग ये होप बस्तुर में आकर हिस्सा लेते हैं। ब्रोख मोसस करेग मोखल बखेन फोकत वेक ओपन, आने वाले हफ्ता में कोशिश किया जाता है कि जो ब्रोकी है तो इसको खोलने के लिए। अल्स का एलमोस नीथ हेव क्यून ऑप्सलोकन कान त्वी दत नोइ, और यह बात बता रहा है प्रीमियर बिजनेस त्वी एस टूर ऑपरेटिंग और ऑन द नेमिंग वेल मैथ हर एनॉर्म मार्केटिंग कैपेसिटी टूरिज्म में सूरीनाम हेल्प ऑन ट्विकलैंड, ये लोग टूरिज्म के बारे में बातचीत करना चाहते हैं। और रॉबी लक्ष्मी सिंह ये बात बता रहा है कि अगर कायलम ये बात नहीं हो सका कि हम लोगों को मुसीबत पैदा कर सका तो ये क्या करेगा, लेकिन खुशी की बात है लिखते हैं बुद्धिलिंग दत बिन कोम फैफ यार द सेफर्स फॉन द्रिकवार्थ फ्लाई ओनली पाशा सेर्स फॉर अंदर इन द्रिकवार्थ फकांसी पाशा सेर्स, तो ये उम्मीद है कि इस तरह से हो जाए ताकि सूरीनाम के लिए और फ़ायदेमंद हो। खस्कोतन ऑफ मोर्निंग फॉन मॉन्टोर लिफॉर्नो में एक मॉन्टोर जो काम करता है तो एक क्लांत से जो अनबन हुआ तो ये क्लांत इनकी मकान पर गोली चलाया है, और सिपाही इस सिलसिले में इस आदमी को पकड़ा है और ओंदर सुख हो रहा है। बहरहाल दोस्तों आज की खबरें जो अहम था मैंने कोशिश किया है आपके सामने रखने के लिए, जो आपके लिए अहम है तो ले लेना, जो नहीं है तो वहाँ प्रोलबाग में डाल देना। एक अच्छी वीकेंड आपके वास्ते हो, और तमाम खुशियाँ खुश नसीबी भी यहाँ से हम आपके लिए पेश कर रहे हैं, और आप हर एक को और आज को भी हम शुक्रिया अदा कर रहे हैं। खुदा हाफिज़, नमस्कार, अस्सलामु अलैकुम, खुदा हाफिज़।